अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एस ऑटोमोबाइल टेक्नीशियन में खुशामदीद। हमारे पास प्रियस आई है। इसके इंजन में बहुत ज़्यादा साउंड है और मिसिंग भी कर रही है, तो आपको दिखाते हैं। इसको करते हैं पहले स्टार्ट। इसका चेक इंजन भी ऑन है, लेकिन इसमें मसला है कि अभी हाइब्रिड पे कन्वर्ट है ना, तो क्या करना है ज़्यादातर भाई लोगों को पता नहीं है। आपने सबसे पहले इग्निशन को ऑन करना है, 2 दफ़ा एक्सेलेटर को प्रेस करना है, फिर ब्रेक को प्रेस करना है और न्यूट्रल करना है, फिर 2 दफ़ा एक्सेलेटर, फिर ब्रेक प्रेस करना है और पीपी शिफ्ट करना है, फिर 2 दफ़ा एक्सेलेटर प्रेस करना है। तो इधर आ जाएगा मेंटेनेंस मोड। ये मेंटेनेंस मोड पे कन्वर्ट हो जाएगा। हम इसको स्टार्ट करेंगे। जैसे स्टार्ट करेंगे तो इंजन स्टार्ट हो जाएगा डायरेक्टली, मतलब हाइब्रिड पे कन्वर्ट नहीं होएगा ये। तो ये इंजन चेक करने के लिए तरीका है आसान मेंटेनेंस मोड पे कन्वर्ट करने का। आप देख सकते हो ये ऑपरेशन शुरू कर देती है, बहुत ज़्यादा इंजन में आवाज़ आती है। तो इसका हमने चेक किया, टेक्नोस के इसका ये कोयल ख़राब है। अब देखो ऑपरेशन, ये कोयल काम छोड़ देती है। थोड़ा सा हीट हो जाती है ना, तो इंजन बहुत ज़्यादा आवाज़ कर देती है। तो हमने इसको स्कैन किया पहले, तो इसमें कोड आ रहा है सिलेंडर नंबर 1 मिसफायर डिटेक्टेड। तो इसका 1 नंबर जो सिलेंडर है वो काम नहीं कर रहे, तो हम उसको चेक करेंगे। या कोयल ख़राब होगा उसका, या स्पार्क प्लग ख़राब होगा, तो उसको हम चेंज करेंगे। तो अभी उसको खोलते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले ये चीज़ें खोलना पड़ेगा। ये चीज़ें वेपर और वेपर कवर ही खोल के फिर हम कोयल को बाहर निकालेंगे। तो इसको खोल के दोबारा वीडियो करते हैं। हमने खोल दिया पूरा सिस्टम खोल दिया हमने। तो अभी इसका कोयल और प्लग खोल के चेक करेंगे। ये कोयल चेंज करेंगे, इसका में भी कोयल ख़राब होगा, उसके प्लग भी चेंज कर देंगे, इंशाल्लाह ये क्लियर हो जाएगा। इसका वो ख़राब है, इग्निशन कोयल ख़राब है। हमने ऑर्डर किया, ये प्लग खोल गया, ये सही है इसका। तो ये प्लग सही है, प्लग अपना वापस कर जाएगा, कोयल चेंज कर देगा। चैनल मैंने अभी चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो। सलाम। हमने नई कोयल मंगवा दी है, इग्निशन कोयल। तो इसको फिट कर देते हैं और चेक करते हैं अपना गाड़ी। इसका कंप्यूटर पे कोड भी चेक कर देते हैं। गाड़ी तो अल्हम्दुलिल्लाह स्मूथ है। कोड चला गया, कोड क्लियर हो गया। और ये चेक लाइट भी अल्हम्दुलिल्लाह क्लियर हो गया। दोबारा इसको बंद कर देते हैं, स्टार्ट कर दें। चेक लाइट में क्लियर, अल्हम्दुलिल्लाह सब कुछ क्लियर हो गया।